और मतलब उन्होंने कहा कि मगरिब के बाद जैसे अंधेरा होता है उसके बाद उन्होंने अक्सर कभी, क्योंकि उनको देर हो जाती है, तो उन्होंने फ़ील किया। तो उनके कहने पर मैं यहाँ आया हूँ। तो आज हम रुकेंगे इधर तकरीबन काफ़ी देर तक, यानी कि जब अंधेरा होता है मगरिब होने के तकरीबन 1 घंटे तक। तो उसके बाद आपको बताएंगे कि ये कैसा था